सांस लेने के दौरान अगर कोई पार्टिकल या फिर कोई रेशा हमारे वाइन पाइप में आ जाता है तो हमारा दिमाग सिग्नल भेजता है हमारे नर्व के पास, जिसका नाम ट्राइगेमिनल नर्व है। और वो नर्व हमारे आंख, नाक, मुंह और जेब्रा को कंट्रोल करता है। और उस पार्टिकल को बाहर निकालने के लिए हमारा लंग्स पहले ऑक्सीजन को स्टोर करता है। आपने नोटिस किया होगा कि हम छींकने से पहले सांस अंदर लेते हैं, फिर जोर से हवा को बाहर निकालते हैं और उसी दौरान वो डस्ट पार्टिकल बाहर निकल जाते हैं। ये तो काम हो गया लंग्स का, लेकिन इस प्रोसेस के समय ट्राइगेमिनल नर्व हमारी आंखों को बंद कर देता है। और हम बोल रहे होते हैं तो हमें शांत करा देता है ताकि डस्ट पार्टिकल को बाहर निकलने में कोई प्रॉब्लम ना आए। ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी चैट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसे ही मेरी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।